अरे डरो लगता है, खूब खांसी होता है। मुंह से बोलो, मुंह से, मुंह से। वो तो बताए नहीं करे छे, मुंह से बोलना। कथी नाम है? देवानंद। हंस के बोलेगा तब ना हम भी सुनेंगे। देवानंद, खांसी खूब होता है। कई दिन से, कई दिन से खांसी होता है। 5-7 दिन से। 5-7 दिन से। और घर कहाँ हुआ तो है? घर कहाँ है? किसी होता? पापा का नाम कथी? हाँ? विक्रम कुमार। चलो आप के रखो ठीक से। हाथ उठाओ, हाथ उठाओ। विक्रम कुमार। और दादा के नाम? हाँ? हाथ में दर्द हो? हाँ। क्या साल के है? 5 साल। क्या नाम पड़ता है? हाँ? मेरे सब है तीनों। ये तीनों है मोबाइल में। दादा ये देख, हैं? तीनों है ये। सर्दियों है ना, नाक से पानी गिरता है। हाँ? एकरो होय छै तनी तनी। हमरा तो तंका है। रोज दवाई ले लेना, ठीक ना? चलो हाँ, ऊपर टीपो।